आखिर क्या वजह है कि बर्ड्स वी शेप में उड़ते हैं? दरअसल ऐसा वही बर्ड्स करते हैं जिनको लंबी दूरी तय करनी होती है। अपनी लंबी दूरी के दौरान इन्हें अपनी ऊर्जा बचा के रखनी होती है ताकि ये दूर तक बिना रुके उड़ पाए। जब बर्ड्स वी शेप में उड़ते हैं तो सबसे आगे वाले पक्षी के पंख फड़फड़ाने पर हवा में हलचल होती है, जो कि पीछे थोड़ा साइड में उड़ रहे बर्ड को उड़ने में हेल्प करती है, जिससे बर्ड को उड़ने में कम मेहनत करनी पड़ती है। इसी तरह ये एयर फ्लो काम करता है। जब आगे वाला बर्ड थक जाता है तो पीछे वाला बर्ड उसकी जगह ले लेता है और इसी तरह पक्षी बिना थके बहुत लंबी दूरी तक ट्रेवल कर पाते हैं। क्या आप बर्ड के उड़ने की साइंस को जानते थे? हमें कमेंट में बताएं।